बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ताज़रीन रिपोर्ट के मुताबिक मगरबी सिस्टम और परी मानसून हवाओं के मिलाप से आज भी पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के बहुत से इलाकों में गरज चमक के साथ मज़ीद बारिशों और आंधियों का इम्कान है। ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब के बेश इलाके मतलब जुज़वी अबरूद रहेगा। इस दौरान भक्कर, मियांवाली, डेरा गाजी खान, मुल्तान, सरगोदा, जोराबाद, खुशाब, बहावलपुर, बहावलनगर, रहीम यार खान, लिया, फैसलाबाद, साहिवाल, लाहौर, गुजरांवाला, गुजरात, सियालकोट, रावलपिंडी, जेलम, अटक, चकवाल, मरी और गलियात में आंधी झखड़ चलने के अलावा कहीं कहीं यालाबारी का भी इम्कान है। खैबर पख्तूनख्वा के बेश इलाकों में मसला अबरूद रहने के अलावा दीर, चतराल, सवात, कोस्तान, मानसरा, बालाकोट, बडगराम, एबटाबाद, चारसदा, पेशावर, मरदान, स्वाबी, वजीरस्तान, बाजोड़, कुरम, डेरा इस्माइल खान में गर आंधी गरज चमक के साथ बारिश और चंद मकामात पर मूसलाधार बारिश का इम्कान। बलोचिस्तान के ज़्यादातर इलाकों में मौसम जुज़वी अबरूद रहेगा, ताहम पंजगोर, कल्लात, लसबेला, खुजदार और गिरदनवा में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान, जबकि सिंध के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क रहने की तवक्को है।